रायगड़ा जिला विषम कटक नागरिक मंच तरफ रायगड़ा जिला गुणुपुर थेरुबाली रेलपथ को विषम कटक रे संजोग करने को एक दाबीपत्र विषम कटक रेलवे मास्टर जरिया रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को प्रदान करिसेंती। उक्त रेलपथ संजोग हेले उक्त अंचल व्यवसाय और अर्थनीतिर विकास हो पारिबो बोली नागरिक मंचर आवाहक गोपाल पट्टनायक सूचना दैछंती। एसहित विषम कटक रेल स्टेशन ठारे जगदलपुर इंटरसिटी एक्सप्रेस, विशाखापाटना कोरबा एक्सप्रेस, समलेश्वरी एक्सप्रेस, वंदे भारत एक्सप्रेस रहणी पई दाबी करिसेंती। नागरिक मंच सभापति गोपाल पट्टनायक, चाटीकणा विकास परिषद सभापति मोहन्द्र डाउन डी शिवा, विषम कटक ब्लॉक उपाध्यक्ष देवी पट्टनायक, कुन्ना महाराणा प्रशांत पात्र, सुभाष पाणी प्रमुख उपस्थित थिले। विषम कटक डंबरुधर करवरिया रिपोर्ट, सनस्टार टीवी।